हेलो व्यूवर्स, कैसे हो। आज मैं आपके लिए लाया हूँ Vivo Y16 जिसका कॉम्बो डैमेज है और इस ये टोटली बैंड है। तो मैं आपको आज बताऊंगा कि इसके हम बैंड कैसे रिपेयर कर सकते हैं बिना मिडिल और हाउसिंग चेंज किए। हम इसी को रिपेयर करके दिखाएंगे, तो बने रहिए वीडियो में आगे।